अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर से होंगे। सबसे पहले हम आए हैं डक वाली साइड पे। डक का केज टूट गया, दरवाज़ा उल्टा हो गया इसका। हालांकि कुछ तो हुआ है। टूट गया केज इसका। हालांकि ये आपके साथ हमने ये लेके आए थे और इधर खुद लगाया था और बनाया था। लकड़ी है ना, लकड़ी तक आपको पता है कुछ भी हो सकता है। लकड़ी का ये यहाँ से टूटा है। इधर से थोड़ी देर शाम को फिर लगाएंगे, सेट करेंगे, क्योंकि डक को इधर रहना होता है, रात को इधर रहते डक। और जो हम अब आ गए अपने गमलों वगैरह के पास, पौधों वगैरह के पास, जो आपको तकरीबन काफ़ी कम नज़र आ रहे होंगे। देखें यहाँ जितने पड़े हैं 4 से 5 पड़े हैं यहाँ पे। और नींबू की हालत देखते हैं, हाँ एक है, बस एक ही है। वो दूसरा वो ख़राब हो गया, ये वाला। मुझे तो नहीं लगता कि वो दोबारा निकलेगा या नहीं निकलेगा, उसका तो मुझे नहीं पता कि वो निकलेगा या नहीं निकलेगा। बाकी ये देखें, ये हमारी बहुत प्यारी होगी, सबसे प्यारी लग रही है इन सब पौधों में से, सबसे प्यारी यही लग रही है। और गमले वगैरह जहाँ पे शिफ्ट किए वो भी मैं दिखाता हूँ। दो जगह पर शिफ्ट किए। और ये पता नहीं कौन सा है, ये आर्टिफिशियल वाला, हाँ आर्टिफिशियल वाला है शायद, नहीं ये गुलाब वाला है। और जो आर्टिफिशियल वाला है ना, उसमें ज़्यादा थे मेरे ख्याल में। ये रहा, ये गुलाब वाला है और वो आर्टिफिशियल वाला है, क्योंकि उसके जो सारे टहनियाँ थी ना वो सूख गई थी। ये गुलाब के पत्ते वगैरह पड़े, ये आर्टिफिशियल वाला है। ये देखें जो सूख गई थी 3, ये ग्रीन है भाई, ये पूरी वो होगी एक पहले की तरह। ये हमारा एक पौधा पड़ा है। और बाकी 2 पौधे हमने जो शिफ्ट किए हैं वो यहाँ पे शिफ्ट किए हैं। मैंने आपको पता ना ग्रीन टी वाला शिफ्ट करेंगे। ये देखें यहाँ पे धूप वगैरह इतनी नहीं आती इसी वजह से। और ये एलोवेरा जेल, और ये भी पता नहीं क्या चीज़ निकली हुई है इधर। अब हम चलते हैं अपने पौधों की तरफ, वहाँ आपको हम अपने पौधे वगैरह दिखाते हैं। वो पौधे नहीं, फ्लैट्स वगैरह दिखाते हैं। देखें ये अभी यहीं पे बैठे थे, फिर उधर चले गए। अभी सारे इनका टाइम हो जाएगा, अभी आधे घंटे बाद ये सारे ऊपर आ जाएंगे। अब मैं आपको बैक कैमरे से दिखाता हूँ। ये सारे चिक्स वगैरह हमारे नीचे चले गए हैं, वो मैं नीचे ले जाते क्योंकि वो उठ नहीं सकते ना, ये उठ जाते इस वजह से, नहीं लेके जाते, सॉरी ये नीचे नहीं लेके जाते इसी वजह से। और यहाँ पे इनके लिए तरपाल भी मैं लेके आया हूँ, वो पड़ी है, वो हम चेक करेंगे उसका साइज वगैरह। अगर वो ठीक हुई तो वो सुबह इधर लगा देंगे। वो तरपाल वगैरह लेके आए, वो कपड़ा वगैरह अभी लगाऊंगा बाद में, अगर गर्मी फिर भी कंट्रोल ना हुई तो। अभी मैं आपको बैक कैमरे से ये दिखाता हूँ। शैतान के काम देखें, फिर देखें उसके अंडे ख़राब करने। चलो यहाँ से, तो फीमेल अंदर है, मेल कहाँ गया? मेल यहाँ पे बैठा है अपनी मौज में। हाँ अब ठीक है इसने। ये शैतान है सबसे, सबकी फीमेल के साथ बनाने की कोशिश करता है। फीमेल भी इसके पास जा रही है। अब ये इधर चला जाएगा इन कंटों के पास। ये देख, मैंने कहा था इनका ऊपर आने का टाइम हो गया है, ये ऊपर आ जाएंगे। 3 ऊपर आ चुके हैं, अभी ये भी आ जाएंगे। एक मटकी के नीचे आए हुए नहीं, वो उधर बैठी है पीछे। इधर मैं इधर एक ईंट वगैरह लगवा के ना इधर अंदर मट्टी वगैरह डलवा दूँगा, ठंडी जगह होगी, ये वहाँ पे भी बैठे रहेंगे। पहले इन्हें निकालूंगा फिर वो काम करूँगा। ये देखें पानी पीने आके तंग नहीं करते, पीछे हो जाते हैं। बाकी इसके अंडे इस बार तो नज़र आ रहे हैं। देखें वो सामने अंडे पड़े हैं। कितने अंडे हैं? 5 नहीं 4 और 2 6 अंडे, 2 इस साइड पे, 3 सामने और 1 इस साइड पे, 6 अंडे। ये अब आहिस्ता आहिस्ता ऊपर आ जाएंगे। तकरीबन इनमें से जोड़े हम एक्सचेंज करेंगे, जोड़ियाँ बनाएंगे, नीचे से निकाल के ऊपर डालेंगे जिनके हमने पेयर बनाना होगा, और बाकी को नीचे डाल देंगे, वो सेल कर देंगे। अब हम चलते हैं नीचे जाके पेयर्स वगैरह दिखाते हैं। चिक्स वगैरह भी लेके आते हैं ऊपर, इनका खाना वगैरह इधर ही पड़ा है। हाँ वो तो आपको पता इधर ही होता है। देखें अब हम देखते हैं अपने पेयर्स वगैरह, ये सारे केजेस वगैरह पड़े हैं। और यहाँ से स्टार्ट करते हैं। आज इससे क्या कहते हैं, पाख्ता से, डायमंड डब से ये बैठी है। ये इसका मैंने लगाना है, इतना सुस्त हो कि अभी तक मैंने ये लगाया नहीं है। अभी मैं कहता हूँ आज लगाऊंगा, कल लगाऊंगा। और सामने वो उसका बच्चा येलो वाली का, ये सुबह मैंने थोड़ी देर पहले मेरे ख्याल में बाहर आया हुआ था, पर याद नहीं है मुझे सही तरह। इसका बच्चा देखें वो सामने, और इसका बच्चा भी है अंदर ही है, वो दिखाई नहीं दे रहा। और आज मेरा इरादा है कि इसने एक अंडा भी फेंक दिया है, ये सामने वाली ने, बड़ी रानिया ने एक अंडा भी फेंक दिया अपना। और बाकी ऊपर वाले के बच्चे तकरीबन 3 एक तो हैं मेरे ख्याल में, 3 तो कन्फर्म है मेरे ख्याल में। इसके 2 हैं, ये साइड पे नहीं हो रही।
इसके तो 2 ही हैं, ये बाहर आए होते हैं छोटे से सुराख से इसके बच्चे। और अब मैं आपको दिखाता हूँ दूसरा। इसके बच्चे नज़र नहीं आ रहे, देखें 3 नज़र आ रहे हैं, ज़्यादा नज़र नहीं आ रहे। पता नहीं ज़्यादा होंगे क्योंकि ये दोनों मेल एंड फीमेल अंदर है ना, जिसकी वजह से हमें साफ पता नहीं चल पा रहा कि कौन अंदर है कौन बाहर है। और आज का बच्चा आज बाहर निकालते हैं, ये पर्पल वाले का मेरा इरादा है। पहले ये ऐसे पहले इसका ये पकड़ते हैं, इसका ढक्कन उतारना पड़ेगा। दोनों निकालते हैं अभी, येलो वाला भी और ये भी। ये आसानी से निकल आएगा, ये थोड़ा मुश्किल होगा। चलो पहले इसे पकड़ते हैं। हाँ ये आ गया, ये काटता है हाथ पे। ये थोड़ा ना रोशनी की वजह से साफ नज़र नहीं आ रहा, इसका येलो कलर है इसलिए मैं थोड़ा दूर करके दिखा रहा हूँ। ये देखें, ये काटेगा, शोर नहीं करता ये बिल्कुल भी। हमेशा इसे मैंने काफ़ी बार उठाया, कुछ भी नहीं कहता ये। अब इसका ढक्कन वापसी रखते हैं। इसके बाद हम निकालते हैं ये वाला 7 वाला, इसका भी ढक्कन उठाना पड़ेगा, यूँ नहीं आएगा इसका बच्चा। यूँ मेरे पता है 2 उंगलियाँ सारी जाती हैं इसके अंदर, 2 फिंगर्स। थोड़ा हाथ छोटा होता है या थोड़ा ये बड़ा होता, फिर निकाल के इसका ये आप हटा लिया। अब ये देखें, ये पकड़ लिया इसे। अब इसे ऊपर रखते हैं और इसका मुआयना करते हैं कहीं ये भाग ना जाए। यहाँ आप पकड़ लिए, ये भाग गया था, काफ़ी मेहनत के बाद से पकड़ा है। पसीना भी आ गया, इससे छोटी जो मेज़ पड़ी है इसके नीचे घुस गया था, निकल रहा भी नहीं था। और उसके बाद दूसरी जगह लेके गया, वहाँ बेड के नीचे चला गया, वहाँ से मुश्किल से पकड़ के लाए। आप इसे अंदर छोड़ते हैं, इसका ढक्कन वगैरह आपसे रखते हैं और बाकी पेट्स भी दिखाते हैं आपको। उसने बड़ा काटा है मुझे, काटता है पागल वो। ये देखे इसका बच्चा, ये देख रहा है यहाँ पे, ब्लू कलर का लग रहा है हमें तो। ब्लू कलर का लग रहा है। पकड़ेंगे इसे कभी हम, अभी कुछ भी नहीं कहते, अभी बैठा है। हाथ साथ लगाना होगा तो लगा लेंगे। ये भाग जाता है। मैं आपको कहा था ना, इनके सुराख वगैरह है ना, ये छोटे हैं। इनकी मटकी का ढक्कन हटाएं फिर। ये तो मैं इनके बच्चे देख रहा हूँ कि कैसे हैं। एक तो वो ब्लू लग रहा है मेरे ख्याल में, वो वाला देख रहा हूँ कि कंफर्म कि इनमें से ये कितने, नज़र नहीं आ रहा सही तरह से। यहाँ से वही जो बच्चा नज़र आ रहा था ना, वही आ रहा था बस। आप मटकी का ढक्कन वापसी रखते हैं उठा के, नज़र तो नहीं आ रहा ना। ये बटकी जब से लगाई ना इस साइड पे इस तरह हो गया है। बस सारे तो दिखा रहा हूँ पेट्स वगैरह आज तो ये डिटेल से। और ये बैठे कहते हैं कॉकटेल, नाम हमेशा पता नहीं जहन में से अचानक नहीं जाता, हालांकि इनका नाम तो आसान है इतना। ये लवबर्ड यहाँ आया हुआ है, अगर यहाँ से भागेगा उधर बैठेगा, अगर मैं वहाँ से कुछ इसे डराऊँगा तो ये फिर इस साइड आ जाएगा। अब ये हमारे पेट वगैरह बैठे सारे, एक तो नीचे डब्बी में बैठा होगा ज़रूर, नहीं तो सारे ऊपर ही होंगे। और ये इस फीमेल के बच्चे ना तकरीबन संडे या मंडे तक आ जाएंगे। वो मैंने आपको पहले भी कहा और अब भी कह रहा हूँ कि पहले भी कहा था कि इसके बच्चे आ जाएंगे। पिजन्स वगैरह ये आ गया है मेरे ख्याल में, लास्ट चीज़ रह रही है, बाकी सब कुछ दिखा दिया मेरे ख्याल में। ये मेल एंड दोनों मेल हैं, सॉरी मैं मेल एंड फीमेल कह रहा था। ये बच्चे तो इधर शिफ्ट कर दिए थे, आपको बताया था, क्योंकि वो मार रहे थे इन्हें काफ़ी ज़्यादा। पहले इन्होंने भी वापसी मारा था, जब इन्हें वापसी इधर डाला था तो इन्होंने भी उनकी तबीयत बनाई थी, फिर वो निकाल लिया, फिर इधर ही आगे सुकून से। ये देखें, ये खा रहे हैं चूरी वगैरह कितने शौक से, खुद ही खा रहे हैं। बाकी खाना मदर फादर खिलाते हैं, ये चीज़ वो खुद ही खाते हैं। देखें यहाँ अपना खा के फिर मदर से मांग रहा था, मदर बाग के ऊपर बैठ गई। और आज के व्लॉग यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको मेरा आज का व्लॉग पसंद आएगा। आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगली वीडियो तक दीजिए मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, इंशाल्लाह मिलते हैं।